अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल बारी01। मैं हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। मैं पहला पाकिस्तानी हूँ जो एडिफायर स्पीकर की अनबॉक्सिंग और उसके फ़ीचर पर बात करता हूँ। तो मैं आपको बताता चलूँ, इसकी जो मॉडल नंबर है वो S8880DB है। ये एडिफायर के स्पीकर कम और वूफर ज़्यादा है। आपका वक्त ज़ाया किए बिना शुरू करता हूँ। इसको अनबॉक्स करते हैं। सबसे पहले इसमें एक पेपर गाइड है जो स्पीकर वालों की तरफ से दी गई है। उसके बाद मेन जो चीज़ है इसके साथ ये देख सकते हैं आप, ऑडियो केबल है जो एक स्पीकर को दूसरे स्पीकर के साथ जोड़ती है। क्वालिटी आपको नज़र आ रही होगी। इसके बाद मैं बात करता हूँ पावर ब्रिक पर। पावर ब्रिक की जो रेटिंग है वो है 18 वोल्ट और 3 एम्पेयर। इसमें एक दिलचस्प बात ये भी है कि आप इन स्पीकर्स को अपनी गाड़ी में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि गाड़ी में बैटरी के 12 वोल्ट होते हैं, तो ये आसानी से वहाँ पे ड्राइव हो सकते हैं। ये पावर केबल है जो इस ब्रिक के साथ ऐसे अटैच होगी, ऐसे। तो जो यूज़ करते हैं उनको डेफिनेटली मालूम होगा। इसके बाद है हमारे पास प्यारा सा एक एडिफायर वालों की तरफ से दिया गया रिमोट कंट्रोल। आप देख सकते हैं कितना यूनिक क्वालिटी में इसको बनाया गया है। इसमें पावर है, वॉल्यूम इंक्रीज़, वॉल्यूम डिक्रीज़ और लेफ़्ट राइट हैंड। इसको प्ले एंड बैक किया जा सकता है। क्लासिकल, वोकल इसकी जो मोड्स हैं, और सोर्स दैट्स मीन आप इसमें 3 से 4 सोर्स काम करती हैं, जैसा कि ब्लूटूथ, हाईलाइट में ब्लूटूथ है, ऑक्स है, लाइन इन है, पीसी है एंड ETC। तो इसके बाद मैं आपको एक ऑप्टिकल केबल दिखा देता हूँ। ये ऑप्टिकल केबल भी आपकी काम आएगी ऑडियो क्वालिटी को और अच्छा सुनने के लिए। तो बाकी ये केबल्स हैं इसके अंदर। इस केबल को आप अपने मोबाइल फ़ोन के साथ यूज़ कर सकते हैं। जिन लोगों के पास ब्लूटूथ ना हो वो इस केबल को भी यूज़ कर सकते हैं। सो हम आते हैं अपने मेन ड्राइवर की तरफ। तो ये है जी हमारा मेन ड्राइवर स्पीकर। जो मैंने पहले बताया आपको, जैसा कि ये लेफ़्ट राइट के लिए ऑक्स इस्तेमाल किया गया है, PC इस्तेमाल कर सकते हैं आप, USB भी इनपुट के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, और ऑप्टिकल का ऑप्शन भी इसमें अवेलेबल है। सेकेंडली, अगर आपका रिमोट खो जाता है तो आपका ये जो वॉल्यूम का बटन है, आप इस वॉल्यूम के बटन से आप अपनी इनपुट्स को चेंज कर सकते हैं। और सेकेंडली आपको मैं बताता चलूँ तो दोस्तों, इसमें जो मेन ड्राइवर दिया गया है वो है 3.0 इंच का, और जो इसके साथ ट्विटर दिया गया है वो है 1.3 इंच का, जो 20 हर्ट्ज़ से लेकर 20 किलो हर्ट्ज़ तक सारी फ्रिक्वेंसीज को रिस्पॉन्स करता है। इसमें एक छोटा सा डिस्प्ले भी दिया गया है जिसमें आप देख सकते हैं। मैं अभी इसको ऑन करूंगा तो इस पर आपका ब्लूटूथ का साइन और दूसरी जितनी भी ऑक्स है या ऑप्टिकल की जो केबल्स हैं, लाइन इन है, वो सब की सब यहाँ पे शो करवाता जाएगा। सो दोस्तों, आप देख रहे होंगे कि दोनों स्पीकर्स बहुत ही छोटे और नहायत ही खूबसूरत नज़र आ रहे हैं। इसकी साउंड क्वालिटी मैं आपको सुना देता हूँ जो कि बहुत ही आला है। तो आइए ऑडियो क्वालिटी सुनते हैं। तो दोस्तों, मैंने अब इस वायर से इन दोनों को आपस में कनेक्ट कर दिया है, और ये हमारा पावर ब्रिक भी ऑन हो चुका है। तो मैंने जैसे कि ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि यहाँ पे इसका साइन भी आपको वाज़ेह तौर पे नज़र आएगा। ये अभी ब्लूटूथ के साथ अटैच कर देता हूँ मैं। तो दोस्तों, मैंने अपने फ़ोन के साथ इसको स्पीकर्स को पेयर कर दिया है ब्लूटूथ के थ्रू। तो मैं अभी आपको इसकी साउंड क्वालिटी सुना देता हूँ। कैसी लगी साउंड क्वालिटी दोस्तों, कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। रही इनकी कीमत की बात, तो ये अमेज़ॉन पर $300 के अवेलेबल
अगर आपको मेरी ये एफर्ट्स अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सस नहीं बाबा, लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर तो बनता है। जी, तो आप समझ गए होंगे दोस्तों कि मैं क्या कहना चाह रहा था। सो आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़।